हाय गाइस, वेलकम टू टुडेज़ वीडियो। और आज का वीडियो थोड़ा सा स्पेशल है क्योंकि आज मेरे पास एक बहुत इंटरेस्टिंग मोटरसाइकिल है। अगर आप लोगों को मोटरसाइकिल का थोड़ा भी शौक है तो आपने कहीं ना कहीं एडवेंचर मोटरसाइकिल्स के नाम ज़रूर सुना होगा। और अगर आपने ADVs, जिसको हम एडवेंचर टूरिंग मोटरसाइकिल कहते हैं, उसका नाम सुना है तो कहीं ना कहीं GS जो ये वर्ड्स हैं वो आपने सुने ही होंगे। जी हाँ दोस्तों, BMW इज़ वेरी वेरी सिनोनिमस विद समथिंग लाइक एन एडवेंचर मोटरसाइकिल जॉनरा अपार्ट फ्रॉम वट एवर सुपर बाइक्स दे मेक। आज मेरे पास बहुत ही ज़्यादा स्पेशल एक मोटरसाइकिल है आप लोगों के लिए, जिसका मैं आपको एक वॉक अराउंड देने वाला हूँ और उसके बाद दिखाऊंगा कि जब ये बाइक चलती है तो कैसी फील होती है। ऑफ कोर्स द एक्सॉर्बिटेंटली प्राइस्ड मोटरसाइकिल जो ये है वो है BMW की R1250 GS-A। दैट A stands for adventure. Why? Well, let's go and have a look at the bike itself. और ये हमारे पास है BMW की R1250 GS-A। दैट A stands for adventure। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरी अच्छी तरह से यहाँ पे स्टिकरिंग वगैरह सब कर रखी है। दिस बाइक इज़ मैसिव इन टर्म्स ऑफ साइज, massive in terms of power and massive in terms of weight and of course massive in terms of price as well. So this is a 1250cc liquid cooled engine of course, boxer twin engine है। boxer twin engine होता क्या है, ये जो आप horizontally opposed cylinders देख रहे हैं, एक यहाँ से है और सेम वहाँ से उस तरफ भी है, इसको हम कहते हैं boxer twin engine, जो कि BMW के एडवेंचर टूरिंग मोटरसाइकिल्स में और काफ़ी सारे दूसरे मोटरसाइकिल्स में भी आते हैं, जो कि एक बहुत ही प्रीमियम मैं कहूँगा इंजन स्टाइल है BMW का। ऑल्सो वेरी इंटरेस्टिंग चीज़ जो इसमें है वो है कि चेन ड्रिवन नहीं है, ये शाफ्ट ड्रिवन मोटरसाइकिल है। अब शाफ्ट ड्रिवन मोटरसाइकिल्स के फ़ायदे कई हैं। सबसे ज़्यादा फ़ायदा है कि इसमें आपको मेंटेनेंस की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है, बिकॉज इट इज़ शाफ्ट। तो इसका जो मेंटेनेंस इंटरवल है वो बहुत ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू समथिंग लाइक अ चेन ड्रिवन या प्रॉपर जो आपको नॉर्मल मोटरसाइकिल्स मिलती हैं। उसके बाद अगर हम आ जाएँ सीट्स पे, इसके सीट्स आर सुपर कम्फर्टेबल। लॉन्ग राइड्स चाहे आप कितनी भी देर, कितने भी आवर्स तक आप सैडल में बैठे रहे, आपको कभी भी ऐसा नहीं लगेगा कि आप टायर्ड फील कर रहे हैं या कहीं ना कहीं आपके बम्स में कहीं पे भी कोई भी पेन है। ऑफ कोर्स द राइडिंग पोस्चर इज़ ब्रिलियंट। थोड़ा से अगर आप टॉल राइडर हैं तो आई थिंक इट इज़ मोर ससेप्टेबल टू बीइंग मोर कंफर्टेबल एज़ कम्पेयर टू समबडी लाइक मी हु इज़ मे बी 5 फीट 7, 5 फीट 6 इंचेस टॉल। आप देख सकते हैं अगर मैं खड़ा होता हूँ बाइक के साथ भी तो ऑलमोस्ट मेरे कंधे तक ये जो हैंडल बार है ये पूरा आ रहा है, तो मेरे लिए शायद थोड़ी सी बाइक ज़्यादा लंबी है। आगे की तरफ आ जाएँ तो ऑफकोर्स प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स एंड एडवेंचर सीरीज़ में ऑफकोर्स, बट ओवरऑल अगर मैं स्टाइलिंग की बात करूँ तो बहुत ही मॉडर्न। और BMW की जो GS की हिस्ट्री है उसको वो आगे कैरी करता है थ्रू दिस 1250 द लेटेस्ट मॉडल। जो विंडस्क्रीन है वो काफ़ी ऊंची है, तो अगर आपको टूरिंग का शौक है, अगर आपको हाई स्पीड टूरिंग पसंद है तो आपको ये जान के खुशी होगी कि ये जो विंडस्क्रीन आपकी यहाँ पे मिल जाती है वो दैट प्रोटेक्ट्स यू फ्रॉम द विंड ब्लास्ट ब्यूटीफुली। इस तरफ अगर हम आ जाएं तो आप देख सकते हैं इसमें कि साइड की तरफ हम अब अगर यहाँ पे आप फुट पेग्स की तरफ देखें तो फुट पेग्स में यहाँ पे रबर माउंट्स नहीं है। वो इसलिए हैं बिकॉज़ अगर आप ऑफ रोड कहीं पे जाते हैं तो आपको फुट पेग्स में खड़े होकर जब आप राइड करेंगे उसके लिए आपको ट्रैक्शन जो है आपके राइडिंग बूट्स को बेहतर तरीके से मिलने वाली है। तो ओवरऑल अगर मैं बाइक को आपको दिखाऊँ, साइड प्रोफाइल अगर आप देखें बाइक की, बहुत ही ज़बरदस्त साइड प्रोफाइल है। और टेक्नोलॉजिकली अगर मैं बात करूँ, इसमें सारे बेल्स एंड विसल्स आपको मिल जाते हैं, चाहे वो ट्रैक्शन कंट्रोल हो, चाहे वो ABS हो, चाहे वो सस्पेंशन हो। अभी हमने सस्पेंशन की बात करी है तो मैं आपको यहाँ दिखा देना चाहूँगा कि सस्पेंशन जो है इसका वो आपको नॉर्मल सस्पेंशन नहीं है, इसका टेलीलीवर सस्पेंशन हम कहते हैं। यहाँ नीचे अगर हम यहाँ पे देखें तो आपको दिख जाएगा कि सस्पेंशन वहाँ पे अलग से कुछ डिफरेंट है। वो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल सस्पेंशन है। जैसे जैसे आप जिन रोड सरफेसेस पे चलते हैं उस हिसाब से जो है सस्पेंशन ऑटोमेटिकली अपने आप को जो है रोड सरफेस के हिसाब से एडजस्ट करता रहता है, विच इज़ एब्सोल्युटली ब्रिलियंट। इट कैन गो थ्रू एवरी काइंड ऑफ टेरेन वेरी वेरी इजीली। अगर हम दिखाएं अभी हम वी आर एट द मिडल ऑफ नोवेयर एंड यहाँ तक भी इस बाइक को आने में कोई भी मुश्किल नहीं हुई है, बिकॉज दिस इज़ व्हाट द GS 1250 एडवेंचर इज़ ऑल अबाउट। ये सब दिखाने के बाद अभी हम देख लेते हैं इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल, जो कि आई थिंक इसका सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे इंटरेस्टिंग फीचर है, बिकॉज 6.5 इंच का आपको TFT डिस्प्ले यहाँ पे कलर मिल जाता है और यहाँ पे आपको कीलेस एंट्री आपको मिल जाती है।
आपको यहाँ पे स्क्रीन में बहुत ही खूबसूरत एनिमेशंस वगैरह दिखते हैं। एंड दिस इज़ हाउ द TFT डिस्प्ले लुक्स। इसमें बहुत कुछ है, इस छोटे से वीडियो में शायद बताना सब कुछ पॉसिबल ना हो, बट अगर मैं आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल के पास यहाँ पे हैंडल बार में स्विच गियर्स दिखा दूँ तो आपको यहाँ पे काफ़ी कुछ दिख जाएगा। बट सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो मुझे पर्सनली लगती है वो है जॉग व्हील, जिसके थ्रू आप काफ़ी कुछ जो है ऑन द स्क्रीन कंट्रोल कर सकते हैं। अगर मैं दोबारा यहाँ दिखा दूँ तो ये मेन्यू बटन आपको मिल जाता है। यहाँ पे दूसरा बटन जो है आपको ABS ऑन और ऑफ़ करने का है, और इसी को आप नीचे की तरफ प्रेस करेंगे तो यू कैन कंट्रोल द सस्पेंशन एज वेल। ये आपका नॉर्मल इंडिकेटर्स के लिए है। दिस इज़ द नॉर्मल हॉर्न, सॉरी दैट्स द हॉर्न। और यहाँ पे आपको आगे की तरफ क्रूज़ कंट्रोल भी मिल जाता है। जी हाँ दोस्तों, इस बाइक में आपको क्रूज़ कंट्रोल भी मिल जाता है जो कि आप स्विच ऑन स्विच ऑफ कर सकते हैं इससे। दिस इज़ ऑफ कोर्स योर हैज़र्ड लाइट, और ये आपका सामने का जो है LED लाइट्स के और बिटवीन द LED लाइट्स एंड द हाई बीम आप इसको प्रेस करके स्विच ऑन कर सकते हैं। इस तरफ अगर मैं आ जाऊं तो आपको ऑफ कोर्स स्टार्ट और इंजन किल का बटन मिल जाता है, एंड उसके ऊपर आपको मोड बटन मिल जाता है जो कि डिफरेंट राइडिंग मोड्स के लिए है। इसमें आपको डिफरेंट राइडिंग मोड्स मिल जाते हैं, रोड, एंड्यूरो, प्रो, बहुत कुछ आपको इसमें मोड्स मिल जाते हैं फॉर डिफरेंट टेरेन्स। और उसके ऊपर छोटा सा बटन आपको दिखेगा, वो है हीटेड ग्रिप्स का। हमारे देश में शायद फ़िलहाल गर्मियों में काम ना आए, बट अगर आप ठंड के मौसम में, बर्फ़ के मौसम में कहीं बाहर जा रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, आई थिंक दिस इज़ गोइंग टू बी वेरी वेरी इंटरेस्टिंग टू स्विच ऑन। और उसके बाद आपके हाथ जो है काफ़ी वार्म रहने वाले हैं, जिसकी वजह से आपको बाइक चलाने में काफ़ी आसानी होने वाली है। काम करते हैं क्यों ना हम स्टार्ट करके इस बाइक को दिखाएं और आपको सुनाएं कि बॉक्सर ट्विन, जो पैरेलल ट्विन, इतना बड़ा इंजन इसमें आता है, वो किस तरीके के साउंड उसमें से आती है। आइए स्टार्ट कर लेते हैं इस बाइक को। न्यूट्रल में है ना सौरभ? हाँ। दैट इज़ अ टिपिकल साउंड ऑफ बॉक्सर ट्विंस। शायद आपको ऑडियो की थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको हो इस टाइम पे, बट दिस इज़ हाउ द बाइक साउंड्स। एक इंटरेस्टिंग फीचर और इस बाइक की है, वैसे तो काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स है, बट एक जो और इंटरेस्टिंग फीचर वो ये है कि सिंगल साइडेड स्विंग आर्म है, जो कि जनरली स्पीकिंग इटालियन मशीन्स में आती है, बट R1250 GSA में यहाँ आपको देखने को मिल जाती है। दूसरी चीज़ जो है, स्पोक्ड व्हील्स हैं यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे, बट इन स्पाइट ऑफ ऑल दैट, स्पोक व्हील्स के बावजूद भी आपको मिल जाता है यहाँ पे ट्यूबलेस टायर आगे पीछे दोनों तरफ। ऑफ कोर्स आपको एलॉय व्हील्स में कहीं ना कहीं डर रहता है मन में कि कहीं मैं अगर किसी बम्प से जाऊँ या कहीं ऑफ रोडिंग करूँ तो टूटने का डर कहीं ना कहीं आपके मन में शायद रहता है। वो डर आपका इस मशीन में निकल जाएगा, बिकॉज इसमें स्पोक व्हील्स है। और पंक्चर वगैरह का डर आप मन से निकाल सकते हैं, बिकॉज ऑफ कोर्स इसमें ट्यूबलेस टायर्स भी हैं। तो गुड जॉब BMW ऑन दैट पार्ट। और ये जो मैमथ बाइक है, इसके ओनर सौरभ मेरे साथ खड़े हैं। सौरभ, थैंक यू सो वेरी मच फॉर मेकिंग इट हियर एंड मेकिंग दिस रिव्यू पॉसिबल। एक क्वेश्चन मेरे पास सौरभ के लिए है कि सौरभ, आपने इतनी बड़ी बाइक 1250 GS कैसे चुनी और क्यों चुनी, मेरे को बताओ। Well, again, first of all, thank you so much for calling me here. Pleasure. And like again, जिस तरीके की राइडिंग है आज के टाइम पे, and the kind of body posture which I have, definitely this is the only thing which comes into my mind कि ठीक है, this can just take me anywhere and everywhere, wherever I want. बहुत ट्रैवल करते हो, ऑफ रोडिंग बहुत करते हो? Yes, I do like a lot of travel, majorly on bike. जो है शुरू से ही उसका शौक है। तो like again, लास्ट में जब I was just thinking कि what should be the next level when I was upgrading my V-Strom. Oh wow. So I thought कि ठीक है, this should be the one कि इसके बाद कुछ है ही नहीं और खरीदने के लिए। Ultimate चीज़ ले ली। After that, whenever I want to upgrade, I should upgrade like 2021 model or 2022 model. Correct. Nothing else. There is no limit after then. तो आप इसको कहीं पे बाहर पहाड़ों में लेके जाने का सोच रहे हैं कुछ? हाँ जी, अभी रिसेंटली आई वेंट टू मशोबरा। इसी पे? हाँ, इसी पे गए थे। कैसा रहा एक्सपीरियंस? इट वाज ग्रेट, लाइक अगेन, एंड द बेस्ट पार्ट वाज व्हेन आई रीच्ड, उसके आधे घंटे बाद ही स्नोफॉल स्टार्ट हो गया था। द नेक्स्ट डे ऑल वाज स्नोइंग, 2-2 फुट स्नो था। उसके एक दिन और रुकना पड़ा, बट इवेंचुअली आई केम आउट। तो इस बाइक पे कोई प्रॉब्लम नहीं, आप एकदम प्यार से निकल गए? यस, तो इट वाज अ ग्रेट प्लेजर राइडिंग दिस बाइक इन माउंटेन्स एट द डे एंड लाइक अब वर्क फ्रॉम होम चल रहा है जैसे, तो आज के टाइम पे तो इट्स गुड फॉर मी। I can just carry my laptop. I have internet available thanks to Jio and Airtel. वगैरह तो लगाई हुई है आपने? जी बिल्कुल बिल्कुल। Awesome. Thank you so very much सौरभ for making it here. और ये है सौरभ और ये है इनकी मैमथ 1250 GSA। तो अगर आप मार्केट में है, एडवेंचर मोटरसाइकिल्स ढूंढ रहे हैं और आपका बजट, सबसे इंपॉर्टेंट आपका बजट आपको अलाउ करता है कि आप 25 से 30 लाख रुपए स्पेंड करें, तो आई थिंक देयर इज़ नथिंग बेटर दैन द BMW 1250 GS राइट नाउ इन द मार्केट। हिस्ट्री आप पीछे के देख लीजिए, 80 के दशक से 1250 GS तो नहीं, बट GS जो ब्रांड है वो कितना हल्ला, कितना अच्छा जो है एक मार्केट में इन्होंने अपना कैप्चर किया था जब से आए हुए हैं। तो आई थिंक
ऑल दैट स्टिल कंटिन्यूस विद द 1250 GS। तो ये है 1250 GS का शॉर्ट वॉक अराउंड रिव्यू। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो पता ही है क्या करना है यार, एक लाइक और एक सब्सक्राइब छोड़ देना है और शेयर करना है। इफ़ यू लाइक मोटरसाइकिल्स, इस चैनल पे बने रहिए और बहुत कुछ कंटेंट आगे आने वाला है। थैंक यू सो वेरी मच गाइज एंड हैव अ ग्रेट डे अहेड। बाय बाय।